अक्सर आप सबने ट्रेन के लास्ट डिब्बे पर एक्स का निशान देखा ही होगा, लेकिन हमें पता ही नहीं होता है कि ये एक्स क्या है और ये एक्स का मतलब क्या होता है। ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर एक्स नहीं होने का मतलब ये है कि ट्रेन के कुछ डिब्बे रास्ते पर ही रह गए हैं, यानी कि दो डिब्बों के बीच का लिंक टूट गया है और उसी पटरी पर आने वाली सभी ट्रेनों को रोक दिया जाता है। जब स्टेशन से ट्रेन गुजरती है तो स्टेशन मास्टर ट्रेन को देखकर यह सुनिश्चित करता है कि आखिरी डिब्बे पर एक्स लिखा है या नहीं। अगर किसी ट्रेन में एक्स लिखा नहीं होता तो वह तुरंत ही रेलवे डिपार्टमेंट को सूचित कर देता है।